क्या दिक्कत होती है आपको? हमें सर ये बैक पे पेन बहुत होता है, कंधे पे दोनों साइड कंधे और ये गर्दन में? और हल्की हल्की ये गर्दन में भी दर्द रहती है। हल्की यहाँ काफी ज्यादा होती है कंटिन्यू गाड़ी चलाने से। इस पोर्शन में ट्रेपीजियस और इस पोर्शन में दोनों साइड दर्द होती है। कब से होता है दर्द? ये करीब 4 साल से। 4 साल से सफर कर रहे हैं। हाँ, कभी ऐसी दवा खा लिया या कुछ करा लिया, मतलब 2 साल से तो कंटिन्यू दर्द है। कंटिन्यू रहता है 2 साल से दर्द। कमर में कोई दर्द? कमर में कोई दर्द? कमर में दर्द नहीं। शादी हो गई है आपकी? अभी नहीं। अभी नहीं। हाँ, स्मोकिंग वगैरह के तो हैबिट नहीं है? नहीं, कुछ भी नहीं। स्मोकिंग की हैबिट नहीं है। किसी तरह का कोई नशा वशा नहीं करते हैं? चाय ज्यादा पीते हैं? उधर पीते थे, इधर थोड़े कम कर दिया। ठीक है। जब ये मिस अलाइनमेंट को हम लोग अलाइन कर देते हैं तो ये पूरी समस्या धीरे धीरे कम हो जाती है। अब बार बार बीमार वगैरह भी नहीं पड़ते हैं। ठीक है, बहुत सारे इससे बेनिफिट है इसका। ये पैर भी छोटा बड़ा हो जाता है जिस केस में आपका है। ठीक है, जैसे कि देखेंगे, देखिए लगभग 1 इंच का डिफरेंस है। ठीक है, 1 इंच का डिफरेंस है। जैसे ऐसे करेंगे तो भी आप देखेंगे ये पैर जो आपका राइट वाला है वो डिस्टर्बेंस है। ठीक है, मैं दिखाता हूँ उसमें। पंजे दोनों आगे की तरफ करिए, आगे की तरफ करिए। नहीं नहीं, ऐसे करिए। हाँ, ये देखिए, ये राइट वाला जो पैर है, पैर का अंगूठा छोटा है, लेफ्ट वाला बड़ा है। ठीक है, देखिए लेफ्ट वाला, हाँ ऐसे करिए, ढीला छोड़ दीजिए, शरीर को ढीला छोड़िए बिल्कुल। ये देख सकते हैं कि इनका राइट वाला इस तरह करने पे छोटा हो रहा है, लेफ्ट वाला बड़ा है। ठीक है, ये इनके पैर का। अब ये भी खोल के रखिए, शरीर ढीला छोड़िए। हाँ, देखेंगे शरीर ढीला। ये वाला यहाँ पे पोस्चर जो है डिस्टर्ब है और हमारी जो वर्टिब्रा है ये सीधी जा रही है। देखिए यहाँ पे डिस्टर्ब है, यहाँ पे ये L2 L3 वाला, इसको मैं सेट कर देता हूँ। काइरोप्रैक्टिक सेशन में हम लोग मिस अलाइनमेंट को अलाइनमेंट करते हैं। ठीक है, जो जैसे कोई भी अपनी बॉडी का कोई भी पार्ट अपनी फिक्स जगह पे ना हो, हल्का फुल्का भी डिस्प्लेसमेंट हो, तो उसमें वो पूरे शरीर को डिस्टर्ब करता है। किसी किसी का पेट में भी डिस्टर्बेंस रहेगा, भूख कम लगेगी, या लैट्रिन बार बार होगा, या एसिडिटी बार बार बनेगी, या मन को टेंशन में रहता है, मतलब रिलैक्स नहीं लगता, माइंड थोड़ा सा डिस्टर्ब सा रहता है कि मतलब रिलैक्स नहीं लग रहा है, इरिटेट। तो जब ये मिस अलाइनमेंट को हम लोग अलाइन कर देते हैं तो ये पूरी समस्या धीरे धीरे कम हो जाती है। अब बार बार बीमार वगैरह भी नहीं पड़ते हैं। ठीक है, बहुत सारे इससे बेनिफिट। रिलीज हुआ है यहाँ पे, मांसपेशियां बहुत टाइट है आपकी। ठीक है, इसको थोड़ा हम लोग रिलीज कर रहे हैं।
इसको जो इस अलाइनमेंट नहीं है, मिस अलाइनमेंट है, इसको अलाइनमेंट करने की कोशिश कर रहा हूँ। नीचे आइए। हाथ पीछे की तरफ ऐसा रख लीजिए। हाँ, मुँह खोलिए, मुँह खोलिए, एक बार ऐसे, एक बार ऐसे, ऐसे। हाँ, थोड़ा सा यहाँ पर बैठिए। कैसा लग रहा है अभी? फ्री हो आप? बहुत फ्री है, फ्री है। तो सेशन ये दिए लगभग 10 मिनट का सेशन आपका हुआ है, और इसमें क्या डिफरेंस लग रहा है आपको? जो अभी जो तकलीफ थी आपको, जो शोल्डर में पेन था, नेक में थोड़ा पेन था, पहले से तो आराम है। आराम कितना परसेंट आराम होगा? करीब 90% आराम है। 90% फैक्ट बोल रहे हैं कि 90% फैक्ट? हाँ, ऐसा तो नहीं कि मतलब खुश करने वाली बात तो नहीं? नहीं, फ्री है। अच्छा, हाँ, फ्री हुआ है कुछ, अभी भी आपका स्टिफनेस पूरा रिलीज नहीं हुआ है। आप जैसे लोगों को थोड़ी सी और थेरेपी लेनी चाहिए, जिससे जल्दी मतलब कि कुछ दिन भर टेंशन में रहो, थोड़ा यहाँ दर्द हो रहा है, इस कंधे में हो रहा है, इस कंधे में हो रहा है, अनकंफर्ट लग रहा है, उससे अच्छा कि आपने इस तरह की ऑस्टियोपैथी और कायरोप्रैक्टिक सेशन जो दिया हूँ, इस तरह का सेशन आप लेंगे तो 2-4 सेशन में आपका कम्प्लीटली ये दर्द चला जाएगा। अभी भी आपको 90% लग रहा है आराम? 90% आराम? 90% आराम है। ठीक, ये अच्छी बात है, 90% आराम, ठीक है।